हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप सबके साथ बहुत इजी और सिंपल ट्रेडिशनल सूखी सेवई रेसिपी शेयर कर रही हूँ। होप ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसी में ऐड कर लिया है 2 स्पून घी। और जैसे घी गर्म होगा, मैंने इसमें 1 कप वर्मिसेली सेवई ऐड कर ली है। अब हम इसको कम से कम 2 से 3 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को एकदम लो रखना है, लो फ्लेम पे हम इसको रोस्ट करेंगे। अब ये रोस्ट हो चुका है, मैं इसको ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब उसी पैन में मैंने 2 कप पानी ले लिया है। हमने 1 कप जो है सेवई ली थी, तो उसके लिए हमने 2 कप वाटर लेना है। और थोड़े से थ्रेड्स सेफ्रॉन के ऐड कर लिए हैं, यानी केसर। और साथ ही में 1/2 कप शुगर, 1 कप सेवई, 2 कप पानी और 1/2 कप शुगर। तो ये रेशियो है, इसकी रेसिपी है, जिससे ये परफेक्ट जो है ड्राई सेवई बनके रेडी होती है। तो जैसे शुगर डिजॉल्व हो जाएगा, तो उसी में हम रोस्ट की हुई सेवई ऐड कर लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको लो मीडियम फ्लेम पे लिड के साथ कम से कम 5 से 7 मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करके अब मैं इसे कवर कर लेती हूँ और इसे 5 से 7 मिनट के लिए लो मीडियम हीट पे इसको कुक कर लेती हूँ। अभी 7 मिनट हो चुके हैं, ये जो है काफ़ी हद तक ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है और ये कुक भी हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं जो है 1/2 कप इसमें फ्रेश मिल्क क्रीम ऐड कर रही हूँ, या दूध की मलाई। और इसी में मैंने थोड़ा सा कार्डमम पाउडर ऐड कर लिया है, यानी ग्रीन इलायची पाउडर, हरी इलायची का पाउडर। और 1/2 कप ये फ्रेश मलाई है, उसको इसमें ऐड करके सेंटर में इस तरह से इसको स्टर करेंगे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। और अच्छे से फिर सब जो है सेवई को इसमें इस तरह से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे फ्लेम को हमको हाई रखना है, और हाई फ्लेम पे इसको कम से कम 1-2 मिनट के लिए इस तरह से स्टर करते जाना है ताकि अच्छे से ड्राई हो जाए। तो देखिए, परफेक्ट जो है खिली खिली सूखी सेवई बन के रेडी है। और इसी में अपनी पसंद की आप जो भी नट्स हैं वो इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए, एकदम खिली खिली सेवई बन के रेडी हुई है। होप रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलती हूँ अगली बार नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।